नमस्कार, मैं डॉक्टर आर.के. सिंह, एपेक्स हॉस्पिटल से। क्या आपका बच्चा नींद में खर्राटे लेता है, मुंह से सांस लेता है? यह सामान्य नहीं है। एडेनोइड हाइपरट्रॉफी या टॉन्सिल एनलार्जमेंट से बच्चे की नींद, पढ़ाई और विकास तीनों प्रभावित होते हैं। हम करते हैं एंडोस्कोपी जांच और जरूरत होने पर एडेनोइडेक्टमी या टॉन्सिलेक्टमी। बच्चे की नींद और विकास के लिए आज ही जांच कराएं। कॉल करें नीचे दिए गए नंबर पे या वेबसाइट पर क्लिक करके अपॉइंटमेंट बुक करें।